गाइस थोड़ी दिक्कत सी आ गई है, देखो आगे पीछे भी पिक्का फॉलो कर रहा है, हमें तो घेर लिया गया है। ठीक है साले इतनी बर्फ हो रही है, दिख भी नहीं रहा शीशे से कुछ ना। आराम से चला लो। तो भाई एकदम से स्नो पड़ने लग गई, बालकनी से देख का बारी खड़ी कर रखी थी गाड़ी पूरी लग गई। अभी अंदर करने जा रहा हूँ तो बोला भाई आ गया है तो भाग के बुरा हाल हो रहा भाई। भाग भाग। अंदर आ गई ना ही सीधा तो गिरा देता हूँ। आ गए गैराज में पार्किंग में, ये देखो हाल। अभी तो बस स्टार्ट ही हुई थी, शुक्र हुआ जल्दी देख लिया। खींचता वाला ऊपर कर रहे हैं वो ट्राई भाई। अबे तो इतनी से क्या होगा, सबसे नीचे जा और खींचता हुआ ले गया ऊपर गई। ये तो नहीं चढ़ेगी तुम्हारी देखते हो कैसे चढ़ती है, ये तो यही घूम रही है। धक्का मत दो। अरे भाई मेरे ऊपर बर्फ आ रही बहुत। वाटर प्रूफ ना आएगा आपका। किसकी वेट कर रहा मैं है? ना हूँ भाई। अच्छा एक और गाड़ी आ गई क्या नीचे से? ये तीन लोगों को साथ में लेके जाएगा बोनट पे बिठा के, ये जो नाच रहे हैं तीन। ये हिम्मत जुटा रहा है अभी थोड़ी। ये गाड़ी की गाड़ी देख रहा है, ये पीछे वाला सोच रहा है मैं क्या करूं, बैठ जाओ। अबे सीधा लेके जाए। हाँ मारो अभी इसको लग रहा होगा ना कि इसको लग रहा होगा कि इसकी गाड़ी का ऑप्शन करते हो। निकालेंगे इसके सामने तो बैठी होगी। ये बस इसके ऊपर नहीं जा रही। रिवर्स दे, रिवर्स थ्रस्ट। ना भाई ना जावे। नहीं जा कहीं फंस गई। अरे आज सीन तो देख मजा ही तो आ रहा है। नहीं आ गई वो काट दी मिस हो गई तो आ गई। क्लैपिंग करेंगे। अभी भी रिपट रहे हैं। ये इसके टायर नहीं है, इसकी ट्रैक्शन नहीं बन। टायर तो लगे होंगे यार। ट्रैक्शन नहीं। वो भी कह रहा है नीचे से गई फंस गई। स्लिप हुई देखी। ये वाला अब सोचो। तो गया, अब तो वापस रिवर्स जा रहा है भाई। कितनी ऊपर आ गया बेचारा। ओ हो गई ओए स्लिप हुई ना भाई फंस गई। वो निकाल लो अपनी गाड़ी। अरे तो हाथ पीछे आगे गिरी थे। फंस गई अब नहीं, अब तो एक जगह घूम रहा है टायर। वो गाड़ी ऊपर नहीं जाएगी यहाँ से, जिस तरीके से होगा। और नीचे कितने गाड़ी फंस रखी भाई बेचारे की। वहाँ बिल्कुल पीछे था। यार ड्राइवर आगे फंस गया। फालतू स्लिप हो गई किसी की गाड़ी के लगी नाम तेरे पे। तो अरे उनको नहीं, लग निकाल टायर में दो। टायर में। अनमोल करे निकाल देगा। अरे निकाल। बोल डू यू नीड हेल्प चिल्ला। नहीं ऐसा करना रहा। वो एक और अंदर आ रहा है आगे से। ये वाले के सारा गिराई ना उसने। फाइनली ब्रदर इज आउट। अब नहीं रुकता ये जब तक ये पहुंच लेता ही रेड लाइट। अरे अभी दूसरी हटना। अरे दूसरी भी तो दी अभी ऊपर आ गई। फ्लैशर ऑन करके नहीं देखना ये अरे फट वाले मेरे को तो अरे पड़ गया। मेरे को दिखाया। भाई पीछे ढलान पे मेरी पार्किंग के बाहर स्नो इतनी जम रही है
गाड़ी निकलने का नाम ना ले रही है। यहाँ तो फिर ठीक है, तो यहाँ जिसके ऊपर है वो चला सके, बट नीचे तो ऊपर आए ना रही भाई। पूरी बहुत ज़्यादा स्नो जमी हुई है। पैदल जा रहा हूँ अभी काम पे। स्ट्रगल्स देखो भाई यहाँ के। ये भाई कैनेडियन लाइफ, खासकर स्टूडेंट्स की। ऐसे वेदर में तो सोड़ना बढ़ गया इंसान, बस चाय की चुस्की लिखता रहा, वही बढ़िया है। पर हम स्ट्रगलर से हैं अभी, तो मैं काम पे जाऊँ। पांच बुझाई लंडा है। तो भाई अभी हम जा रहे हैं विंटर टायर लगवाने गाड़ी में। कल रात बड़ी फिसल रही थी, तो आज शाम की बराबर सोचा उससे पहले लगवा ही ले, वरना तो चला ही ना गाड़ी। आधे घंटे दूर है, आगे बाट लग वो चल रहा है हमारे। ये फोकस करो यार ऐसे। ये वाटला भाई की गाड़ी चेक करो यार गाइस। फक ब्रो, लिमिटेड एडिशन में फिलहाल कुछ चेक नहीं हो रहा होगा, पर इतनी हो रही है। ना चेक करा दी। कैमरा क्वालिटी यार बहुत है। DSLR चेक करो गाइस। यार गाड़ी चलाने सिखाता हूँ हमारे को थोड़ी थोड़ी। अच्छा आपको जरूरत भी है, इस बंदे ने गाड़ी पलटा रखी है गाइस हाईवे पे। नहीं ये बातें बाहर ना करा करते। 3 पलटी खिलाई थी। 3 नहीं 4 थी। ला भाई ये वाइट BMW से थोड़ा दूर, एग्रेसिव गाड़ी है। हमारा भाई वो तो तभी कहूँ तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस की कमी हो रही थोड़ी। कॉन्फिडेंस ना, गरीब हो तुम गाड़ी तो चला ही सकते। टोपा ना बढ़िया लग रहा। ये है ना चेहरे का नूर। नहीं यार कतई ना करो वाइपर कैसे बावड़े से हो रहे। उनको थोड़ा शांत करो बहन, इतनी तो बर्फ भी नहीं हो रही। ये वाइपरों ने हाइप ज्यादा बना रखी है। एक बार उतर के देखो नीचे, पता लगेगा। मैं तो सोच रहा हूँ ये सनरूफ ही खोल दे जरा। ना ये वक्त नहीं। और फिर क्या कराने जा रहे थे आज? विंटर टायर लगवाने गाड़ी में। क्या जरूरत है? पहले तो अभी टायर खरीदने हैं, फिर कहीं और से लगवाने पड़ेंगे। वो बंदा लगाता नहीं है। अच्छा बांट लेगा कोई जुगाड़ है, कह रहा सस्ते मिलवाएगा। देखते हैं। नहीं रिव्यूज तो डाल देंगे फिर। वो तो जरूरी है फिर। नहीं बात कर लेंगे। हाँ कहो अपने फॉलोअर्स बहुत हैं। तो आगे भी बात चल सके तो अपना तो मतलब कंटेंट वो क्या बोला उसे, ब्लॉगर वाला। इंस्टाग्राम पे फॉलोअर दिखा देना एक बार इसकी पड़ जाए तो। देख के चाटे और मारे। कहे 6.5 से ज्यादा तो मेरे कुत्ते के फॉलोअर है। ये गाने गुने तो बजा लो, जनता को गाने सुना। अरे कॉपीराइट आ जाए। अरे ना आ जा पिछली वीडियो में आ जा। वो नहीं यूट्यूब में भी जान गा रहा है, फाइन फॉलोइंग वहाँ भी बोल। अच्छा पूरी बात चीज है, बस डलाउजी महीना है जानकार दिखता है ना। पर्सनल बातें आना कर करे ब्लॉग बंद कर दो मैं मिनट से पहले। बूढ़ो मत कैमरा किसके हाथ में।
पीछे ओवरटेक करो यार, साइड में डालो गाड़ी, आगे पीछे कोना। कहाँ किसके भीतर बाड़ू? देखो आगे पीछे कोना। आगे पीछे कोई ना, शर्म भी ना आ रही बोलते हो। जगह बनानी पड़े, ऐसा को देता ना। चाहिए ही नहीं। ये भी ड्राइवर बनो, ये देखो साला कॉन्फिडेंस देखो भाई में। फिर से चेक। बाटला भाई से भी बात करा देना, इंट्रो करा देना बाटला भाई का, या जनता जाने ही हो। पहले ही हो रखा बाटले का इंट्रो, बस हमें हमारी कमी रहेगी। लंबे बालों वाला। ओह नो, स्टैंड आउट करते हैं बाटला भाई। ये देखो रशियन खड़ी भाई रोड पर। सॉरी फोकस चला गया, देख के गाइस थोड़ा डेंजरस से काम हो रहे हैं यहाँ पर। हैंडल नहीं होती है। कितनी हॉर्स पावर है इसमें? 700 7,000 सीसी नहीं पूछे। ना कम नहीं हो, पावर तो 230 है। अरे ना आवाज तो मैं जो 2000 की निकाल रही। ओ सॉरी गाड़ी नहीं। गंदे आदमी हो आप, गाड़ी बहुत बोलते हो। गाड़ी ना, हमारा तो प्यार है यार। क्या बोल रहे हो दिल्ली में स्लैंग यार? कोई स्टंट तो दिखाओ थोड़ा। करता ये वाला नहीं, हैंड ब्रेक खींचो। फिर आएगा मजा। बोल भाई बड़ी पाएगी। हैवी ड्राइवर, ये रियल लाइफ हो गया। हैवी ड्राइवर किस काम के करते हैं? हॉर्स पावर चेक करा रहे हो? एक घोड़ा मेरे साथ ही बैठा है। गाइस इसमें अभी कस्टमाइज कराई है गाड़ी है, वैगनर का इंजन डलवाया है इसमें थोड़ा। ये है गाइस, तो भी बाहर असला रख दो नीचे। अब इसमें बारूद डालना पड़ेगा फिर थोड़ा इफेक्टिव हो जाएगा। मैं डायलॉग तो बोल दो वाला। तो असला हम भी रखते हैं पहलवान। गाइस व्यू देखो यार, व्यू चेक करो। क्या अभी फालतू की बातों में ध्यान दो। अरे पीछे कहाँ आवेगा? इसमें तो चल रहा है, व्यू ब्लर कर दिया। गाइस थोड़ी दिक्कत सी आ गई है, देखो आगे पीछे भी पिक्का फॉलो कर रहा है। हमें तो घेर लिया गया है। ठीक है साले, इतनी बर्फ हो रही है, दिख भी नहीं रहा शीशे से कुछ ना। आराम से चला लो। हेलो, अरे मैं कह रहा हूँ इसके आगे ले लो। कैसे ले लूँ भाई? अबे लेफ्ट लेके आगे आ जा। अरे भाई बर्फ ही पड़ी है लेफ्ट वाली लेन में। घर बोल रही है भाई, गाड़ी नहीं पट रही है मेरी कसम से। अरे वो बर्फ फेंके है इतनी तो। अरे टायर नहीं पट रहे हैं बैठ। गाइस नोट कर लो, एग्जिट 4। भाई कसम से बहुत टायर नहीं पट रहे बाट में। क्या टायर बहुत फिसल रहे हैं, नहीं तो मैं ओवरटेक कर देता अभी तक। ये आगे रगड़ते हुए आ रहा है क्या अपना, जिसने तामझाम लगा रहा है? मेरा अरे मैं वो पूछ रहा हूँ उससे जो इसने आगे लगा रखा है। हाँ नहीं रगड़ रहा इतनी तेज, आइस पे रगड़ता थोड़ी आएगा। कौन साले को लेफ्ट लेन साफ ही करते साढ़े, जब गाड़ी चला रहा है वो। मैं भी सोच रहा हूँ पिक्का ही निकलो। आप देना की निकलवाओगे? चल लाइक देख ले। चौथे गियर में डाल दो, चौथे में 5वें में। अच्छा, सारे सेक्शन जाम हो चुके फिलहाल गाड़ी। मैं तो पहले ही कह रहा था हैंड ब्रेक डाल के चलाओ तो बढ़िया चलेगी यार। एक्सपीरियंस है, ऐसे थोड़ा ना बोलूँ मैं। केड़ा ही एक्सपीरियंस है। ये भी आ रही है। इसकी बहन की लोड़ी के पीछे टायर घूम रहा है। मानते नहीं। इसमें एयरबैग कितने लगे हुए हैं? दाड़ बोलना ही नहीं कभी कुछ। तो अभी जो डीमोटिवेट कर रहे थे। एयरबैग खुलेंगे नहीं, मैंने बेल्ट पहन रखी। दोनों 12-12 घंटे की शिफ्ट मार के आए हैं। उसके बाद 10 बजे फ्री हुए थे, 12:30 हो गए तो ऑलमोस्ट 14 घंटे से सोए नहीं है। अच्छा या ब्रो।
मजाक छट के बाटला भाई, आंखें जाम हो रही है मेरी तो। बाटला तो बढ़िया सो के आया, मैं भी उठाया खुद बच्चों के ले रहा। बाटला भाई 5 बजे सोया भाई। कब गया हूँ मैं तेरे हाथ से बताइए? भाई 6-7 घंटे तो सो ही लिया। अबे कह तो रहा हूँ मैं 5 साढ़े 5 बजे सो फिर भी चल 5 घंटे सो गया। बाटला भाई की बातचीत तो है बहन, जो किसी की गाड़ में दम नहीं है। अपने लेफ्ट लेन में चला है बाटला भाई, फुल चौथे गियर में चला रहे होंगे। चौथे गियर से पता नहीं क्या प्यार है हनीफ भाई को। चौथे में पलटाई थी ना। एक बार तीसरे में चढ़ा के चौथे में घर आ रखी थी उसे, आगे नहीं। हाँ मेरी तो 7वें में चलती। वो एवरेज आवे। नीचे M4 ना दिख रहा, M7 तुम्हारी स्क्रीन पे दिखा है, इधर से ना दिखे। भाई फिजिक्स की मार खा गए ना। मुझे तो दिख जाओ आगे भी जब मैं वहाँ बैठ। तो तुम्हारे को पता रहा है वो, तो तुम अंदाजा लगाओ। इमेजिनरी इमेज होती है वो। वैसे व्यू तो बहुत बढ़िया हो रहा, ये तो बताएगा नहीं, हम ही बता देते हैं। हमें जनता का भी ख्याल रखना है, बिल्कुल है ना। तेल मालिश कराओ जनता की। गंद गंद बातें कर रहा है, गंद क्या है इसमें? तेल मालिश करा रहा है। बताओ तेल मालिश किसकी करनी? स्पेसिफिकेशन भी तो दो, फिर ऐसे एक्साइटमेंट जगह फिर तुम बताओगे वो ना। तो आपके ऊपर है, आपकी एक्सपर्टीज का। अच्छा, अपनी श्रद्धा। हाँ। सियाने हो रहे। ये साली आज बर्फ पड़ गई है, 2 महीना बर्फ नहीं पड़ेगी, उन सालों की कील कट जाएंगे। गैस कंटेस्ट दे दो। हमारे हैलिफैक्स का वेदर कुछ ऐसा ही है। साड़ी पहले एक बर्फ पड़ जाती है, उसके बाद फिर गायब हो जाती है, फिर पड़ती है 2 महीने पहले पड़ी थी ना बर्फ। हाँ 2 महीने पहले पड़ी थी, 2 महीने फिर गायब हो जाएगी, फिर 2 महीने बाद। मतलब ये वार्निंग दे हुए है बार बार। स्वाद लेता रहे भाई। ये साली राइट लेन ही नहीं है भाई, ये 2 लेन हाईवे है फॉर कंटेक्स्ट। तो सीधी राइट लेन ही नहीं है। लेन खत्म है, ड्राइव पट्टी दिख रही होगी, ड्राइव ही नहीं कर सकते। बर्फ इतनी है और पट रही थी भाई गाड़ी। उधर ध्यान दे लो, ब्लॉक के चक्कर में मैं तो देखा भी ना उधर। धूम मचा ले अभी बना रहे। अबे भाई देख के चला ले भाई, जैसे ब्लॉग छोड़ दे गाड़ी। अरे भाई मैं तो देख ही नहीं रहा, नीच भाई कर रहे जो कर रहे हैं। एक तो कैमरा लगा रखा है महंगा वाला। बर्फ ही इतनी हो रही है, अब थोड़े बहुत झोले तो खा ही रही है। गलती से भी ब्रेक मत मार लियो भी, गलती से भी अगर ना डांट दियो जहाँ जा रही है। ठीक है भाई ब्रो। क्या एक्सीडेंट आ गया। टायर जो लगाएगा वो बंदा किधर है? इधर ही है, मैं एक्सप्लेन नहीं है, मेरे वेयर हाउस के बाहर है वो बंदा। मजाक छट के भाई, ड्राइविंग छोड़ के आया तो जन्नत। यार वैसे अगर टायर वो वाले लग रहे हो तो ड्राइव में भी मजा ही है। विंटर टायर से भी इतना फर्क ना पड़ा है, क्योंकि रोड पे वो ट्रैक्शन खत्म हो जाती है ना भाई, पकड़ ही नहीं है कोई। कीले ठुकवाऊंगा वो जो पहाड़ों पे वो स्नोमोबाइल में लगी है ना। दंदे निकलवा लो इसके। हमारे वाटला भाई की गाड़ी की ब्रेक लगती है, वक्त चौथी कर रहे हैं। अरे पता है तुम्हारी गाड़ी में लगे हुए हैं 16 सिलेंडर। 16 डिवाइडेड बाय 4 साउंड्स गुड। या W16 डिवाइडेड बाय 4। अंडर रूट 60। अच्छा नहीं, मेरा तो गलती साहब हो गया ना। ना सही साहब है, हाँ सही साहब है, सही साहब है भाई के। मैं इसमें 96 मार्क्स आए थे 12वीं में, छोटी बात थोड़ी रहा। पेपर लीक करा अपने जैसा ला लिया क्या पूरा। अरे उससे डरो मत, वो खड़ी भरा हुआ, उससे फर्क नहीं पड़ता इधर। हर जगह गाड़ी पिछला है, उससे क्या फर्क पड़ रहा वो है? फर्क नहीं, अरे वो गाड़ी पीछे मारे, टायर अब इतनी स्पीड में चल रही अरे है। भाई स्टीयरिंग खुद हिलता है, मेरे को कंट्रोल करना पड़ता है। व्यूअर्स चिंता कर रहे हैं हमारी, कुछ नहीं गाइस, सब ठीक है। व्यूअर को झाट फर्क पड़ा है।
व्यूअर तो कहते फसला ऐसे घसीटा हुआ साला कोई कंटेस्ट तो दिखे। हनुमान गिर लगाओ तो आएगा मजा। आवाज करे हाँ मजा ना। अच्छा जो आगे पीछे हिल रहे हो वो ना वो तो सिस्टम लगवा रखा गाड़ी में शीशे सीट आके पीछे हो करे नट बोल्ट ढीले थोड़े फील पूरी आनी चाहिए भाई। गाड़ी जितनी बड़ी चलती ले लो फील पूरी लो। ज्यादा को नहीं इसकी भी मर्सिडीज जितनी जाती है किस्त। किस्तों की बात मत करो। कहो दिल पे ठेस पहुंचा है। वोल्वो निकल रही थी ना इतने की भाई हमारा चट्टा लगे हटा वोल्वो की किस्त में। क्या तो स्टूडेंट को ना था वो जेलस हो रहे थे मेरे सक्सेस से। दिखा देते पर कैनेडियन पासपोर्ट कब छुड़ी गई यहीं पकी यहीं पे था। कच्ची गीली हो जाती। वो वही फैक्टर आ जाता ना हम्बलनेस। घमंड नहीं करना चाह रहा। हाँ वही हम्बलनेस को उसी को कहा डाउन टू अर्थ। डाउन टू अर्थ। बस देखो कोई एसयूवी नहीं लिए सीधा लेके। जमीन तो जुड़े रहना चाहिए। मैं तो तभी कह रहा था सस्पेंशन लो करके चलाओ। वही हो रखी है ना मेरे को थोड़े ऊपर ऊपर लग रहे हैं। ना वो आपकी हाइट ऊंची है आपके पैर ना ना मेरी कहा मेरे 5.5 को पैर कहते बहुत चले ऐसे झूठ ना बोला करो यार। 1 डिग्री खत्म हो दो साइंटिस्ट बनूंगा उसके बाद। चलो भाई लोकेशन आ गई अपनी। अब हम जब टायर लेंगे फिर आई नहीं सॉरी गाइस लोकेशन आई नहीं अभी आगे भी आ जाएगी दोबारा दिखा देंगे। ग्रीन हाउस करके वो कुछ पढ़ाया था ना हमारे को वो वही कर रहे बस यहाँ पर। पढ़ा है गाइस ध्यान दिया था हमारी केमिस्ट्री क्लास थी उसकी थी। तो बिया बाड़ में ले आया कहीं ट्रिप सही लग रही है। लग रहा अभी बाटला निकाल लेगा 2-4 चुल्ली बंदूक कहेगा निकलूंगा। तुम भी दिखा देना असला जो रख रखा है। ये फिर ज्यादा टेढ़ा असला है। चलो भाई गाड़ी कर दी हमने पुल। जब अंदर जाकर टायर सिलेक्शन करेंगे तो फिर मिलते हैं। भाई यहाँ पहुँच गए दुकान पे। अरे चाबी तो अभी पता लग जाएगा।